ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان محترم بزرگوں اور دینی اور ایمانی بھائیوں نانپارہ کی اس سرزمین پر جامعہ قاسمیہ کے اس اجلاس دستار بندی میں مجھے پہلی مرتبہ حاضری کی توفیق نصیب ہو رہی ہے. میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں اور جنہوں نے یہاں حاضری کی دعوت دی ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. مجھے آپ سب سے ملاقات کا یہ موقع ملا اور ایک ایسے موضوع سے متعلق مجھے آپ سے بات کرنی ہے جو ہمارے ایمان کی اساس ہے، بنیاد ہے، وہ موضوع جس کا تعلق قرآن پاک سے، وہ موضوع جس کا تعلق اسلامی دستور سے، وہ موضوع جس کا تعلق پوری انسانیت کے لیے ہدایت نامے سے، وہ موضوع جس کا تعلق اللہ کے آخری نظام سے. یہ ایک مسلمان کا اولین موضوع ہے اور یہی وہ موضوع ہے جس پر ایک مسلمان کی زندگی گزرنی ہے اور اس کو یہ تمنا کرنی ہے کہ اسی موضوع کے ساتھ اس کی موت ہو، اسی موضوع کے ساتھ اور اسی کے جھنڈے تلے اس کا حشر و نشر. قرآن اللہ تعالی کی آخری کتاب ہے، آخری ہدایت نامہ ہے، آخری دستور ہے، آخری قانون ہے. قرآن پاک کو اللہ تعالیٰ نے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمایا، آخری امت کے لیے، آخری شریعت کے لیے، آخری نظام کے لیے. قرآن سے پہلے جو کتابیں اتاری گئی ہیں ان کا زمانہ محدود تھا، دائرہ محدود تھا، ان کو دائمی زمانہ عطا نہیں کیا گیا تھا. تورات اتاری گئی، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا فرمائی گئی، اس کا خطاب بنی اسرائیل سے تھا. حضرت عیسیٰ پر انجیل کو اتارا گیا، اس کا خطاب بنی اسرائیل سے تھا. حضرت داؤد پر زبور اتاری گئی، اس کا خطاب حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی امت سے تھا، ان کی قوم سے تھا. ان سے پہلے حضرت ابراہیم کو صحیفے عطا کیے گئے، ان کے دور سے ان کا تعلق تھا. حضرت نوح کو کتابیں یا کتاب دی گئی، اس کا تعلق بھی ان کے دور سے تھا. اس روح زمین پر جتنے نبی آئے، جتنے رسول آئے، کوئی ابدی رسالت کے ساتھ نہیں آیا، کوئی دائمی شریعت کے ساتھ نہیں آیا،
कोई मुकम्मल इंसानी निजाम के साथ नहीं आया। हर नबी और हर पैगंबर का खिताब अपनी कौम से था। बड़े से बड़े पैगंबर ने, उलुल अज़म पैगंबर ने खिताब किया तो कहा, या कौम इबुदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरहु, ए मेरी कौम के लोगों अल्लाह की बंदगी करो, अल्लाह के अलावा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। हर पैगंबर इसी तर्ज का खिताब करता रहा, लेकिन आखिरी नबी को अल्लाह ताला ने मबूस फरमाया तो खिताब ये हुआ, या अय्युहन नास उबुदू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून, ए लोगों, ए इंसानों, अपने उस परवरदिगार की बंदगी करो जिसने तुम्हें पैदा किया, जिससे पहले जितनी भी कौमें गुजरी उनको पैदा किया, तुम उसकी बंदगी करोगे तभी तुम अपना तहफ्फुज़ कर सकोगे। उसने खिताब किया तो या यूहन्नास इन्ना खलक़नाकुम मिन ज़करिन व उन्था व जअलनाकुम शुऊबन व क़बाइल लितअर्रफू इन अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम। वो खिताब सिर्फ किसी कौम के साथ महदूद नहीं था, या अय्युहल मक्कीयून, या अय्युहल मदनीयून, या अय्युहल अजम, या अय्युहल अरब, खिताब के लिए ये अल्फाज नहीं थे। खिताब अगर था तो काफिरों से था, मोमिनों से था, फासिकों से था, मुजरिमों से था, जालिमों से था, तागूतों से था, मुखलिसों से था। खिताब था तो पूरी इंसानियत से था और इंसानियत के तबकात से था। ए तमाम इंसानों, हमने तुमको एक मर्द से और एक औरत से पैदा किया, और तुमको मुख्तलिफ खानदानों में और कबीलों में तकसीम किया ताकि तुम एक दूसरे को पहचानो। तुम्हें सबसे ज्यादा बाइज्जत वो है जो सबसे ज्यादा अल्लाह का खौफ रखता है, परहेजगार है। ये वो ऐलान था जो इंसानी तारीख में पहली मरतबा किया गया, और इसलिए किया गया कि आखिरी नबी बर्पा किया गया, आखिरी किताब उतारी गई, आखिरी शरीयत अता की गई और सबके लिए दी गई। ये किताब हिंदुओं की किताब भी है, बुद्धिस्टों की भी है, सिखों की भी है, यहूदियों की भी है, ईसाइयों की भी है, अमेरिकन्स की है, ऑस्ट्रेलियंस की है, एशियंस की है, अफ्रीकन्स की है, यूरोपियंस की है, दुनिया के हर फर्द की किताब है, हर जिन की है, हर इंस की है। شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس, رمضان کے مہینے میں یہ قران اتارا گیا تمام انسانوں کے لیے گائیڈ بک کی حیثیت سے, ہدایت نامہ سب کے لیے۔ مسلمان کچھ ایسے بن گئے کہ ایسا لگنے لگا جیسے بنی اسرائیل ہو, ऐसा लगने लगा कि जैसे मूसा की किताबें ने दी गई हो, ईसा की किताबें ने दी गई हो, कौमी किताब दी गई हो, महदूद किताब दी गई हो, इन्होंने अपनी किताब को अपने अंदर समेट लिया, अपने घेरे में बंद कर लिया, अपने चार खानों में और अपने मदरसों की चार दीवारियों में इसको महदूद कर लिया, इसको तरावी में सुना लिया, इसको हिज्ज के दर्जे में पढ़ा दिया, ये कुरान पाक महदूद होकर रह गया। वही अमल किया इस उम्मत के बिगड़े हुए लोगों ने जो अमल किया था बनी इसराइल, और उसके बाद दावे करने लगे कि अल्लाह मियां के चहीते हैं, ये सबसे अफजल उम्मत है। जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए थे मशरूत तौर पर, उन अल्फाज को इस्तेमाल करने लगे यहूदियों की तरह और ईसाइयों की तरह, नहनु अबनाउल्लाह व अहिब्बाउ, उन्होंने कहा था हम अल्लाह के बेटे, अल्लाह के चहीते हैं, लाडले। अल्लाह ताला ने फरमाया था, कुल फलिमा युअज्जिबुकुम बिदुनूबिकुम बल अंतुम बशरुम मिम्मन खलक, अगर तुम अल्लाह के चहीते हो तो अल्लाह पिटाई क्यों करता है, तुम्हारी सजाएं क्यों देता है, अजाब क्यों आता है। आज जब मुसलमान कहते हैं हम अफजल हैं, सबसे आला उम्मत है, तो अल्लाह की तरफ से गोया ये कहा जाता है तो पिटते क्यों हो, क्यों पिट रहे हो, शाम में, इराक में, यमन में, बर्मा में, चेचनिया में, क्यों पिट रहे हो, ट्यूनिस में, मिस्र में, अरब में, अजम में, इंडिया में, बाहर क्यों पिटते हो, फिर तुम चहीते हो, लाडले हो तो पीटे क्यों जा रहे। बिल्कुल बनी इसराइल का हाल, इस उम्मत के उलमा बनी इसराइल के उलमा बन गए, इस उम्मत के सूफिया बनी इसराइल के सूफिया बन गए, इस उम्मत की आवाम बनी इसराइल के आवाम बन गए, और हुजूर की पेशिंगगोई पूरी हो रही।
فرمایا تھا لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه. تم لوگ بھی ماضی میں جو قومیں گزر گئی انہیں کے نقش قدم پر چلتے رہو گے. بنی اسرائیل کی نقل کرو گے یہاں تک کہ وہ اگر گوہ کے بل میں داخل ہوں گے تو تم بھی گھس جاؤ گے, داخل ہو جاؤ گے. یہ بات نبی نے فرمائی تھی اور آج ہماری نگاہوں کے سامنے ہر طرف مسلمان پٹ رہا ہے, ہر طرف اس کی حیثیت مجروح ہو رہی ہے اور وہ اپنے ماضی کا تذکرہ کرتا ہے, ماضی پر فخر کرتا ہے, حال پر افسوس کرتا ہے. مور کی طرح ہے, ناچتا ہے جنگل میں, پیر کو دیکھتا ہے تو شرما جاتا ہے. یہی صورتحال ہے کہ قدموں کے نیچے زمین نہیں ہے. ہندوستان میں مسلمان شدر ہے, شیڈول کاسٹ اور شیڈول ٹرائب سے بدتر حالت ہے علل اعلان سرکاری رپورٹ کے مطابق. تو جس امت کے پاس قرآن ہو وہ پست ہو سکتی ہے. قرآن جب یہ کہہ رہا ہے وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ, اگر تم ایمان والے ہو تو تم بالا دست ہو, تم بلند ہو, تم برتر ہو, تم اعلیٰ ہو, تم افضل ہو. ایمان کے ساتھ علو جڑا ہوا ہے. اگر ایمان اور علو نہیں ہے تو اس کا مطلب ایمان نہیں ہے. جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ایمان ہے ان سے قرآن یوں کہتا ہے قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا. یہ بدو کہتے ہیں کہ ہم مومن ہیں, نبی سے کہہ دیجئے کہ مومن نہیں ہو, تم بس ظاہری اطاعت کرنے والے ہو, نماز درخوا دیتے ہو, روزہ منا لیتے ہو, حج کسی طرح سے کر لیتے ہو, یہ سب ظاہری اعمال ہیں تمہارے, ورنہ دل کے اندر تمہارے ایمان نہیں ہے. اگر دل میں ایمان ہوتا تو تم پست کیسے ہوتے, تم گٹیا کیسے ہوتے. پرنتو جب یہ کہہ رہا ہے کہ ایمان کے ساتھ کوئی پست نہیں ہو سکتا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ, مومن ہو تو اعلیٰ. یا الاعلیٰ سے مراد یہ نہیں ہے کہ تم محل میں ہو, تمہارے پاس عمدہ سواریاں ہیں, عمدہ پوشاک ہے. اعلیٰ کا مطلب مادی اعتبار سے اعلیٰ نہیں, کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب ظاہری اور باطنی اعتبار سے اعلیٰ تھے اور آپ نے جنگ خندق میں کافروں کو ہرا دیا تھا, اللہ کی قدرت سے وہ شکست کھا گئے تھے اور پھر آپ کی برتری ظاہر ہو گئی تھی, جب مادی اعتبار سے بھی آپ غالب تھے, جب بھی آپ کے گھر میں فرش تو چاہ ہوتا, گھر میں چٹائی بھی نہیں بچھی ہوئی تھی, پلنگ کبھی حال یہ ہوتا تھا کہ کبھی اس پر دری بھی نہیں ہوتی تھی, کوئی چمڑا بھی نہیں ہوتا تھا, لیٹتے تھے تو کمر میں بریدی پڑ جاتی تھی اور کمرے میں جو لٹکی ایک مشکیلہ لٹکا ہوا تھا اور کچھ جو رکھے ہوئے تھے. ایسا منظر کہ آج غریب سے غریب, فقیر سے فقیر کی کٹیا میں اس کی جھوپڑی جو سامان ہوتا ہے وہ بھی اس سے زیادہ سامان ہوتا ہے جو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر میں تھا. تو بادشاہت کی رنگینیاں آپ کو کبھی حاصل نہیں ہوئی اور آپ نے کبھی نہیں چاہا کہ آپ کا محل ہو اور آپ کی اعلیٰ سواریاں ہو اور شاندار پوشاک ہو. تو الاعلون کا یہ مطلب ہے ہی نہیں. الاعلون کا جو مطلب ہے اس کا تعلق فکر سے, نظریے سے, عقیدے سے, اس کا تعلق انسان کے نظام سے ہے. اللہ کی طرف سے جو نظام زندگی عطا فرمایا گیا اس سے وہ ہر حالت میں برتر و بقالا ہے, چاہے فقیر کی کٹیوں میں کوئی شخص بیٹھا ہوا ہو یا محل کے تخت پہ کوئی شخص بیٹھا ہوا ہو, غربت میں ہو یا امارت میں ہو, ہر حالت میں اگر اللہ کا نظام اس کے ہاتھ میں ہے تو وہ اعلیٰ اور برتر نہیں ہے, تو وہ ادنا ہے, پست ہے. پھر وہ اجود ہو سکتا ہے, وہ شدر ہو سکتا ہے, سب کچھ ہو سکتا ہے. اللہ کے جو وعدے ہیں وہ اپنے دین کے ساتھ ہیں. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم, تم اللہ کے دین کی مدد کرو گے, نصرت کرو گے, اللہ تمہاری مدد کرے گا, قدم جمع دے گا. اگر تمہارے قدم اکھڑ رہے ہیں, نگاہیں پتھرا رہی ہیں اور تمہارے دل تھرتھرا رہے ہیں اور تمہارے وجود کو طاقت حاصل نہیں ہے تو یقین کرو کہ تمہارے اندر ایمان نہیں ہے, تم اللہ کے دین کی نصرت نہیں کر رہے ہو. چاہے کتنے دعوے بگاڑتے رہو, دعوے اللہ کے نہیں چلتے, لفاظی نہیں چلتی, حقائق چلتے ہیں اللہ کے. ایک نظام دیا ہے, وہی نظام چلے گا, جو چلائے گا اس کو
उसके साथ अल्लाह की नुसरत और मदद है। जो उस निज़ाम को नहीं चलाएगा इंफरादी जिंदगी में, खानदानी जिंदगी में, माशरती जिंदगी में, कौमी जिंदगी में, बैनुल अक़वामी जिंदगी में, जो नहीं चलाएगा वो अल्लाह के यहाँ मर्दूद है। अल्लाह के यहाँ ज़ाहिरी नस्बतें काम नहीं आती हैं, अल्लाह के यहाँ हकीकी नस्बत काम आती है, वो नस्बत जो रब्बानियत की है, लिल्लाहियत की है। रब्बानी बनो ए उस्तादो, ए टीचरो, ए प्रोफेसरो, ए रीडरो, ए मुअल्लिमो, रब्बानी बनो ए तालिब इल्मो, ए स्टूडेंट्स रब्बानी बनो। तालिब इल्मों से और उस्तादों से दोनों से कहा जा रहा है, वलाकिन कूनू रब्बानीयीन बिमा कुंतुम तुअल्लिमून अलकिताब व बिमा कुंतुम तदरसून। अल्लाह वाले बनो, अल्लाह के साथ जितना मजबूत ताल्लुक कायम करोगे सारी दुनिया और माफिया तुम्हारे लिए हकीर जर्रे के बराबर है। ये तुम्हारे दिल में हो, ये तुम्हारे दिमाग में हो, ये तुम्हारी फिक्र में हो, ये तुम्हारे अकीदे में, तब तुम खैर उम्मत हो। और खैर उम्मत के साथ साथ जो शर्त रखी गई है वो कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरून बिलमअरूफ वतनहौन अनिल मुनकर वतुमिनून बिल्लाह। तुम बेहतरीन उम्मत हो, अफजल उम्मत हो इस शर्त के साथ, तुम्हें तो पूरी इंसानियत का काम सौंपा गया, इस उम्मत को पूरी इंसानियत के लिए बर्पा किया गया। अब अगर ये उम्मत सिर्फ अपने अंदर सिमटा, यानी सिर्फ मुसलमानों के अंदर सिमटा है तो अल्लाह राजी नहीं, और मुसलमानों में भी फिर ये जमातों में तकसीम हो जाए, पार्टियों में तकसीम हो जाए, गिरोहों में तकसीम हो जाए, जत्थों में तकसीम हो जाए और हलकों में तकसीम हो जाए, तब तो इस उम्मत की मर्दूदियत में कोई कमी बाकी नहीं है। واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا। अल्लाह की रस्सी को सब मिलकर मजबूती से थाम लो और फिरके मत बनाओ, गिरोह मत बनाओ, जत्थे मत बनाओ। साफ फरमा दिया गया कि जिन लोगों ने भी आपस में तफरीके पैदा किए, इख्तलाफात किए, उनके लिए अल्लाह की तरफ से संगीन अजाब की तैयारी, इंतजार करें वो, उनको वही मिलना। وَنَهَذِهِ أُمَّتُكُمْ أُمَّةً وَاحِدًا। ये उम्मत एक उम्मत, एक उम्मत, दुनिया के एक सिरे से दूसरे सिरे तक, कुतुब शिमाली से कुतुब जुनूबी तक एक उम्मत। काले हो, गोरे हो, पीले हो, किसी भी रंग के हो, किसी जबान के हो, किसी तहजीब के हो, किसी मजहब के हो, इंसानी बुनियाद पर एक, अल्लाह के बंदे होने के एतबार से एक। और फिर जो इस्लाम ले आए, इस्लाम कबूल कर लिया, उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में दाखिल हो गए, वो एक उम्मत है। अलग अलग नाम रख कर ये फला जमात, ये फला जमात, ये फला पार्टी, ये फला पार्टी, तुम सिर्फ ये करोगे कि अपनी हड्डियां तोड़ोगे, अपने को तबाह करोगे, अपने ऊपर जुल्म करोगे। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, तुम बेहतरीन उम्मत हो लेकिन तमाम लोगों के लिए निकाला गया, बर्पा किया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने नबी बनाया तो अकेले थे, सब मुशरिक थे, सब काफिर थे, उनके दरमियान काम शुरू किया, उन्हीं में से भी लोग जुड़ते गए, आपके साथ आते गए, उम्मत में दाखिल होते गए और फिर उन्हीं के दरमियान काम होता रहा। 13 साल मक्का मुकर्रमा में मुशरिकों में, मुलहिदों में, दहरियों में, मुजरिमों में काम होता रहा और उन्हीं से टूट टूट कर लोग इस्लाम के हलके में आ गए। मदीने मुनव्वरा पहुंचे तो वहां पर भी एक तरफ ये सिलसिला भी चलता रहा, उसी तरफ उस मरकजी ताकत से जिसने मजालिम किए थे टक्कर ली जाती रही, कहा कि अल्लाह ताला का फैसला हुआ और मंजर सामने आया। इदा जा नसरुल्लाह वल फतह ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا। जब अल्लाह की तरफ से मदद आ जाए, रहमत आ जाए, फतेह आ जाए, देखो तुम के लोग दूख दर दूख ईमान में दाखिल हो रहे हैं तो बस अल्लाह की तस्बीह में लग जाओ, तहमीद में लग जाओ, इस्तिगफार में, काम पूरा होगा, काम तब पूरा होगा।
इसलिए हिंदुस्तान के मुसलमानों को याद रखना चाहिए, जब तक हिंदुस्तान के एक एक फर्द तक दावत इस्लाम नहीं पहुंच जाएगी, केरला से कश्मीर तक और बंबई से बंगाल तक, ये तो सिर्फ हमारे इस दायरे की बात हुई। और आगे बढ़ी आज की इस दुनिया में कि जब पूरी की पूरी दुनिया एक कॉटेज बन गई, बल्कि एक रूम बन गई, हाउस बन गई, आपका बेडरूम बन गई, आपके मोबाइल में पूरी दुनिया है, अमेरिका से ऑस्ट्रेलिया तक, आप सेकंडों में जहां से चाहिए रास्ता फैन कर लीजिए, ऐसी सूरत हाल में मसला सिर्फ हिंदुस्तान का या बर्र सगीर का नहीं रह गया, पूरी दुनिया से आप जब चाहे बात करें, जिससे चाहे बात करें, ऐसी सूरत हाल में आलमी दावत के निजाम को शुरू करना, सबको अपने अपने मुल्क में, अपने अपने इलाके में, और हिंदुस्तान में हमको अल्लाह की किताब जो कुरान दी गई है वो इसलिए दी गई है कि यहाँ के हाकिमों को, महकूमों को, बड़ों को, छोटों को, हिंदुओं को, बुद्धिस्टों को, सिखों को, ईसाइयों को बताइए कि अल्लाह की आखिरी किताब हमारे पास है। हम तारुफ कराना चाहते हैं, हम इंट्रोडक्शन कराना चाहते हैं, हम ये बताना चाहते हैं कि हमारे पास ये आखिरी सहीफा है, हमारे पास ये आखिरी अल्लाह का निजाम है, हम आपको देना चाहते हैं, आपकी भी है जैसे हम हमारी है, ये सिर्फ हमारी मिल्कियत नहीं है, हम इसके इजारेदार नहीं, हम चाहते हैं कि आपके सामने पढ़े, हम चाहते हैं कि इसका तर्जुमा सुनाए, हम चाहते हैं कि इसकी दावत आप समझें। अगर मुसलमान ये करते जैसे नबी ने किया था मक्के में, जैसे नूह ने किया था इराक में, जैसे इब्राहिम ने किया था इराक में, शाम में, मिस्र में, हिजाज में, जैसे किया था मूसा ने मिस्र में, और जैसे किया था ईसा ने फिलिस्तीन में, अगर ये अमल मुसलमान करते उन्होंने अपनी कौमों में किया, और आखिरी नबी ने पूरी दुनिया के लिए इसको पेश किया, अगर मुसलमान ये करते तो आज मसला पार्लियामेंट में ना यूनिफॉर्म सिविल कोड को होता, ना पर्सनल लॉ बोर्ड में मुदाखलत को होता, ना सुप्रीम कोर्ट की दुहाई दी जाती, ना उसकी तरफ से कोई मुखालिफाना फैसला आता, ना सुपर जो चैनल्स हैं, चाहे वो सरकारी हो या गैर सरकारी, जो चैनल्स काम कर रहे हैं, ना उन पर आपको निशाना बनाया जाता, ना कुरान के खिलाफ गलत बात बोली जाती, ना शरीयत पर हमले किए जाते, जो कुछ भी हो रहा है हमारे जराएं हैं जो हमारे सामने आ रहे हैं, और ये जराएं इसीलिए हमने कुरान का हक अदा नहीं किया। والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين। अल्लाह ताला ने अनपढ़ लोगों में, जाहिरों में, बद्दुओं में, अरब के नादानों में, इल्ट्रेट में, यानी मुशरिकों में, काफिरों में, मुलहिदों में अल्लाह ने नबी को बर्पा किया। आप भी इलिटरेट, वो भी इलिटरेट, बस फर्क यह है कि आपको अल्लाह ने शिर्क से महफूज रखा, कुफर से महफूज रखा, आपकी अच्छी तरबियत फरमाई, आपको भेजा किस काम के लिए? सबसे पहले इसके लिए कि कुरान सुनाए सबको। यद्रु अलैहिम, मदरसे में सुनाने की बात नहीं है, इस आयत करीमा में और भी जो कुरान पाक की आयत करीमा आई, वाय वजाहिदहुम बिही जिहादन कबीरा, इस कुरान के जरिए सबसे बड़ा जिहाद कीजिए। ये कुरान जिहाद के लिए है? ये कुरान कौन सा जिहाद? वो जिहाद जो नजरियात का होता है, अफकार का होता है, इल्म कलाम का होता है, वो जिहाद जो निजाम का होता है, सिस्टम का होता है, उस जिहाद को बर्पा कीजिए। अगर उसको बर्पा किया जाता और कुरान पाक को उस तरह पेश किया जाता है जैसे मूसा अली सलाम ने फिरौन के सामने अपनी लाठी और यदे बैजा को पेश किया था, और ईसा अली सलाम ने लोगों से कहा था कि मैं मुर्दे से कहता हूँ कुम बिइज़्निल्लाह, खड़ा हो अल्लाह के हुक्म से, इजाजत से तो वो खड़ा होता है, और तुम में से जो मददजाद नबीना है अल्लाह के हुक्म से उसकी आंखें ठीक कर देता हूँ, तुम में जो मबरूस कोड़ी है अल्लाह के हुक्म से मैं उसको ठीक करता हूँ, तुमने जो कुछ खाया है मैं उसे बता देता हूँ, तुम्हारे घरों में जो है उसे बता देता हूँ, मैं मिट्टी से परिंदे की तस्वीर बनाता हूँ, शक्ल बनाता हूँ, हैकल बनाता हूँ, तो दम करता हूँ तो परिंदा बन के उड़ता है। जिस तरह ये मोजिजात पेश किए गए थे, सुन लो मुसलमानों, कुरान मोजिजा है, कुरान मोजिजा है,
कुरान क्लासिकल बुक नहीं है, कुरान एक पुरानी किताब नहीं है, 1450 साल पहले जो उतार दी गई थी कि मुसलमान इससे सवाब हासिल करेंगे और इसके जरिए से अपने मुर्दे बख्शवाएंगे और जो मर रहा होगा उसकी जान आसानी से निकलवा देंगे और ताबीजों गंडों में इसका सिर्फ इस्तेमाल करते रहेंगे। और इसलिए नहीं उतारा गया था, इन हादल कुरान यहदी लिल्लती ही अक्वम, ये कुरान इसलिए उतारा गया इसका काम यह है कि सही रास्ता दिखाता है। ये कुरान बताता है कि जिंदगी कैसे गुजारनी है, घर कैसे बसाना है, शादी कैसे, तलाक कैसे, अखलाक कैसे, पड़ोसी से मामलात कैसे, मुस्लिम और गैर मुस्लिम के रवाबित कैसे। ये कुरान सिखाता है कि सियासत कैसी, हुकूमत कैसी, माशियात कैसी, समाजियात कैसी। ये कुरान सिखाता है कि साइंसेस कौन सी इख्तियार करनी है कौन सी नहीं। ये कुरान है जो इन कामों के लिए अता किया गया। ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى لِّلْمُتَّقِينَ, ये किताब है जिसमें कोई शक और शुबा नहीं और ये रहनुमा किताब है उन तमाम लोगों के लिए जो अपना तहफ्फुज़ चाहते हैं, बचना चाहते हैं अल्लाह के अज़ाब से, बुरे अंजाम से, उनके लिए ये रहनुमा किताब है। ये है तारुफ इस किताब का। जो तालिबे इल्म यहाँ फारिग हो रहे हैं हिफ्ज़ के शोबे से, उनसे कहना है कि सिर्फ रट्टू हाफिज मत बनना। कुरान समझने के लिए है, कुरान सिर्फ रटने के लिए नहीं। कुरान के एक एक हर्फ को पढ़ने पर सवाब तो मिल जाएगा। सवाब का ताल्लुक आखिरत से है। दुनिया तुम्हारी नहीं बनेगी। दुनिया बनाने के लिए अल्लाह ने फरमाया वलौ अन्नहुमा अक़ामु तौरात वल इंजील वमा उन्ज़िल इलैहिम मिन रब्बिहिम लअकलू मिन फौकिहिम वमिन तहति अर्जुलिहिम। अगर तौरात पर अमल करते यहूदी और इंजील पर अमल करते ईसाई और आज जब कुरान उतर रहा है इस पर अमल करती दुनिया इंसानियत, तो ऊपर से भी खाते नीचे से भी खाते। ये दुनिया में होता बरकतों का नुजूल होता। तो दुनिया में जो उसके फवायद है उनको अगर हासिल करना है कुरान के जरिए निज़ाम मिलेगा, हुकूमत मिलेगी और कुरान के जरिए माशियात की इस्लाह होगी, कुरान के जरिए समाज सुधार का काम होगा, कुरान के जरिए अखलाक आएंगे, कुरान के जरिए से हर तरह की तरक्की होगी। ये समझना जरूरी है और हर तालिब इल्म को समझाना जरूरी है। हर तालिब इल्म को उस वक्त तक हिफ्ज से फारिग नहीं करना चाहिए जब तक के चंद छोटी छोटी सूरतों का तर्जुमा उसे न पढ़ा दिया जाए, सूरह फातिहा का तर्जुमा अच्छी तरह से समझा न दिया जाए और कम से कम एक दो बड़ी सूरतों का भी तर्जुमा उसे न समझा दिया जाए और उसकी ज़बान में भी इतनी सलाहियत पैदा कर दी जाए कि वो लोगों को कुरान की ज़बान में खिताब कर सके, वो कुरान का सबक सुना सके, वो कुरान का तर्जुमा बता सके, हिंदी में बता सके, उर्दू में बता सके। और अगर कुछ ऐसे तलबा तैयार हो जाए जो इंग्लिश में भी ट्रांसलेशन कर सकते हो तो उन्हें तैयार करना है। मदरसों में ये काम ज़रूरी है क्योंकि अगर ये मदरसे मनहज नबूवत के मुताबिक हैं तो जो इंकलाब मक्के मुकर्रमा से शुरू किया गया और जिसको मदीना मुनव्वरा में मुकम्मल तौर पर बर्पा कर दिया गया, वो इंकलाब अगर बर्पा नहीं होगा और हमारा हाल ये होगा कि ज़मीन के हमारे पैरों के नीचे से निकलती रहेगी और हमारे तोते उड़ते रहेंगे और हम पर खौफ और दहशत मुसल्लत की जाती रहेगी और हमारी हैसियत मजरूह होती चली जाएगी, तो ये इस बात की दलील होगी कि हमने अंबिया के तरीके को छोड़ दिया, हमने कुरान पाक के निज़ाम को छोड़ दिया। वरना कुरान पाक के निज़ाम के साथ कभी ये नहीं हो सकता। उसके साथ फैलाव होता है, उसके साथ तोसी होती है, उसके साथ गलबा होता है, उसके साथ इख्तदार होता है। ये सारी चीज़ें तरतीब के साथ मिलती हैं। लेकिन निज़ाम وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا। अल्लाह की बंदगी अगर कायम रहेगी घर में बाहर और दुकान में और मकान में और खेत में और कल्याण में और कंपनी में और कारोबार में हर जगह अल्लाह का निज़ाम चलेगा, शिर्क नहीं होगा। शिर्क ना
इबादत करने में होगा, न ज़बह में होगा, न तवाफ़ में होगा, न तबर्रुक में होगा, न तकद्दुस में होगा, न हुकूमत में होगा, न सियासत में होगा। हर तरफ से शिर्क से मुकम्मल आज़ादी होगी, तब जमानत है वरना नहीं। आज मुसलमानों के आका कौन है पूछिए। मुसलमानों तुम किसका इंतखाब करोगे, किसको वोट दोगे, वो नाम किसका लेंगे, किसी नबी के नुमाइंदे का, किसी आलिम का, अबू बकर सिद्दीक की नुमाइंदगी करने वाले का, उमर फारूक की जगह लेने वाले का, या उस्मान इब्न अफ्फान का हक अदा करने वाले का, अली इब्न अबी तालिब के रास्ते पर चलने वाले का, क्या उसका नाम लेंगे। पूरी उम्मत हिंदिया से पूछो, दुनिया के लोगों से पूछो, मक्का मुकर्रमा में काबा मुकद्दसा तुम्हारा किबला है, और जो हुकूमत कर रहे हैं जज़ीरतुल अरब में उनका किबला इसराइल का तल अबीब है, और अमेरिका का वाशिंगटन है, और तुम्हारा किबला राहुल है या अखिलेश है या मायावती है, किसी का मोदी है, तुम्हारा किबला बना, तुम्हारा गायब बना। तुमने गलत रुख किया है, तुमने एक तरफ अदालती निजाम पे अल्लाह के इस कौल को ताक पे रख दिया, वला वरब्बिका ला युमिनून हत्ता युहक्किमूका फीमा शजरा बैनहुम ثم لا يجدوا في انفسهم حاجة مما قضي ويسلموا تسليما। ए नबी आपके रब की कसम, ये लोग मुसलमान नहीं होंगे, मोमिन नहीं होंगे जब तक आपको चीफ जस्टिस ना माने, जब तक आपको हकम ना माने, जब तक आपकी अदालत में फैसला ना करे, ये मुसलमान नहीं। और तुम दुहाई देते हो सुप्रीम कोर्ट की, तुम दुहाई देते हो उस निजाम की, जो निजाम अंबियाए किराम की मुहर्रमात का इंतकाब करने की दावत देता, तुम उस दुहाई देते हो उस निजाम की जो कौम लूत की बेहयाई को जायज करार देता है। तुम्हें शर्म नहीं आती, तुमने अदालत में दूसरा खुदा बनाया, तुमने सियासत में दूसरा खुदा बनाया, तुमने माशियात में बैंकों को खुदा बनाया, सूदी निजाम को खुदा बनाया, और फिर कहते हो वाहिद है अल्लाह को तुम्हारे सजदों की जरूरत नहीं, तुम्हारे रुकू की जरूरत नहीं। अल्लाह ने जब तुमसे कह दिया और इन सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती لله رب العالمين لا شريك له وبذلك امرت وانا افضل المسلمين। कह दो कि मेरी नमाज और मेरी कुर्बानी और मेरी जिंदगी और मेरी मौत सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की। फैसले करो इस्लाम की बुनियाद पर, कुरान की बुनियाद पर। तुम्हारा भाई तुम्हारे अंदर से होना चाहिए, तुम्हारा रहबर तुम्हारे अंदर से होना चाहिए। तुमको नबी पाक अलैहिस्सलाम का उस्वा दिया गया, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا। उस्वा नबवी दिया गया, फिर उस्वा सिद्दीकी दिया गया, उस्वा फारूकी दिया गया, उस्वा उस्मानी दिया गया, उस्वा अलवी दिया गया। ये तुम्हारे लिए उस्वा है। عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي عضوا عليها بالنواجذ। ये उस्वा दिया गया, ये नमूना दिया गया, तरीका दिया गया, ये मदद दिया गया। ये बगैर मुसलमानों, आज तुमने अपने कायद मुशरिकों में से, काफिरों में से, मुल्हिदों में से, बेहयाओं में से, गंदे और नापाक लोगों में से, माफिया ग्रुप में से इख्तियार किए, तो खुदा का अजाब तुम पर क्यों न आए। अभी आएगा और आएगा, और वो सजाएं मिलेंगी जो बनी इसराइल को मिली थी अगर तौबा नहीं की। या अय्युहल लजीना आमनू तौबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा। ईमान वालो तौबा करो, रुजू करो अल्लाह की तरफ, रसूलुल्लाह की तरफ रुजू करो, उनकी तरफ रुजू होगा कुल्ली तौर पर, और अपने निजाम को इस्लाम की बुनियादों पर बर्पा करोगे। तालीमी निजाम हो या तरबियती, माशी निजाम हो या सियासी, बर्पा करोगे इस्लाम की बुनियाद पर, कुरान की बुनियाद पर, तो उम्मीद है अल्लाह ताला बख्शिश फरमाएगा, तरक्की देगा, कबूलियत से नवाजेगा, खिलाफत अर्जी की दौलत अता फरमाएगा, वरना कुछ मिलने वाला नहीं। बहरहाल बात को मुझे भूल नहीं देना है,
और जब मैं जामिया कासिमिया में हूँ तो मुझे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस याद आई, फरमाया था इन्नमा अना कासिमुन वल्लाहु युती, मैं कासिम हूँ, मैं तकसीम करने वाला हूँ, अल्लाह मुझे दे रहे हैं, अल्लाह ये देते हैं, इल्म देते हैं तकसीम करता हूँ, माल देते हैं तकसीम करता हूँ, हिकमत देते हैं तकसीम करता हूँ, तज़किया देते हैं तकसीम करता हूँ, मेरा काम यह कि मैं तकसीम करूँ, फैलाऊँ, पूरी इंसानियत के लिए आया हूँ, अल्लाह ने मुझे काम पूरी इंसानियत के लिए दिया है, उम्मत को भी यही काम नबी की नियाबत में सौंपा है। यहाँ हजरत मौलाना मोहम्मद कासिम नानोती रहमतुल्लाह अलैह की निस्बत से जामिया कासिमिया का नाम रखा गया है, और इसमें कोई शक नहीं कि ये भी अल्लाह की तरफ से तकदीरी फैसले होते हैं कि हुजूर पाक की सिफत कासिम मौलाना मोहम्मद कासिम को अल्लाह की तरफ से मिल गई। ये एक फाले नेक था और ये तकदीरी फैसला था कि नबी पाक अली सलातु वसलाम की तकसीम उलूम की हो, तकसीम हिकमत की हो, तकसीम मारिफ की निस्बत उनको अपने नाम के साथ मिल गई। इसका जो फैजान हुआ वो दुनिया ने देखा। एक छोटे से कस्बे में एक मदरसा कायम किया गया और वो मदरसा इस तरह का मदरसा नहीं था जैसे मदरसे हिंदुस्तान में आज फैले हुए। लोग समझते हैं कि वो मदरसे जिनमें काल अल्लाह और काल रसूल होता है, वो मदरसे जिनमें कुरान हदीस तफसीर और फिका और अरबी मंजिल फलसफा और चुनी और चुना पढ़ाया जाता है, वो मदरसा है। हज़रत शेख उल हिंद जो मौलाना कासिम नानोतवी के शागिर्द रशीद हैं और जिन्होंने उनको खूब समझा, उनका ये कहना है, तारीख देवबंद में पढ़िए, और मौलाना मनादर हसन गिलानी ने जो सवाल कासमी लिखी है उसमें पढ़िए, और भी बहुत सी जगहों पर हवाले हैं। हज़रत शेख उल हिंद कहते थे हजरतुल उस्ताद ये मदरसा सिर्फ तालीम और ताल्लुम के लिए नहीं बनाया, मैं जानता हूँ हज़रतुल उस्ताद ने इसको इसलिए कायम किया कि 1857 की नाकामी की तलाफी की जा सके। मौलाना मोहम्मद कासिम नानोतवी उन उलमा में थे जिन्होंने मौलाना रशीद अहमद गंगोई के साथ, मौलाना इमदादुल्ला के साथ, हाफिज़ ज़ामिन के साथ और दीगर हजरात के साथ वक्त की सुपर पावर से टक्कर ली, जैसे आज अमरीका आज जो ट्रंप से टक्कर ले वो उनका नुमाइंदा, वो मौलाना कासिम का नुमाइंदा शुमार किया जाएगा, जो ट्रंप से टक्कर ले, जो नेतन्याहू से टक्कर ले, जो वक्त की बड़ी ताकतों से टक्कर ले वो नुमाइंदगी करने वाला, जो आफियत कोशी में लगा हो और जो दरियोजगरी करे कश्मीर नहीं, कश्मीर वो है जो वक्त की सुपर पावर से टक्कर ले। और फिर शागिर्द रशीद शेख उल हिंद ने अपने नुमाइंदे उस्ताद के मिशन को समझा तो अपने नुमाइंदे काबुल भेजे, मास्को भी गए, बर्लिन गए, हिजाज में जो ताकत है उस वक्त ब्रिटिश गवर्नमेंट और ब्रिटिश एम्पायर के खिलाफ थी। कितना बड़ा प्लान था कि दुनिया की उन तमाम ताकतों को जोड़कर एक ताकतवर महाज बनाकर बर्तानिया को इस मुल्क से निकाल बाहर करना है। ये वो तहरीक थी जो उस शख्स की थी जो दार उलूम में हदीस पढ़ा रहा था, बज़ाहिर वो मुदर्रिस हदीस था लेकिन वो मुदर्रिस हदीस नहीं था, वो एक आलमी इंकलाबी शख्सियत का हामिल था। तो कासमी वो है जो शेख उल हिंद की तर्जुमानी करे, वो है जो हुसैन अहमद मदनी की तर्जुमानी करे, जो उस्ताद के साथ माल्टा के जेल में सख्तियां झेल रहा था, वो कासमी नहीं हो सकता है जो वक्त के जालिम हुक्मरानों के सामने झुके, जिनकी दुहाई दे, जो उनकी लीडरशिप को तस्लीम करे, जो उनकी वोट की बात करे, वो नहीं हो सकता। मैं नहीं मानता, आप मानते हो तो मानते हो, मैं जब यह हकायक पेश करता हूं तो बहुत से लोग गुस्सा होते हैं, झूठे कासिमी गुस्सा होते हैं, लेकिन जो जानता है मौलाना कासिम नानोतवी को, मैं गवाह बनाता हूँ मौलाना सुफियान को, मौलाना सुफियान हो, मौलाना सालिम हो और हूँ हमारा कारी तैयब साहब उनके वालिद हो या फिर वाली हैं दारुल उलूम मौलाना मोहम्मद कासिम नानोतवी हो, जो भी जानने वाले हैं वो जानते हैं कि उनके अंदर जो रूह थी वो इंकलाबी रूह थी, वो इस मुल्क को जालिम ताबूती ताकत से आजाद करने के लिए उठते थे। दारुल उलूम नाम था, दारुल उलूम मुजाहरा था,
दारुलूम साइन बोर्ड था, उसके अंदर एक आग लगी थी, उसके अंदर शोले थे, वो शोले थे जो शेख उल हिंद को मिले, वो शोले थे जो हुसैन अहमद मदनी को मिले, वो शोले थे जो बहुत सौ कबीले जिन्होंने चाहा कि उनकी गर्मी हासिल करे और उन्हीं की कोशिशों से मुल्क आजाद हुआ। तो मुल्क आजाद होने के बाद फिर गुलाम हो गया। आज इस मुल्क में आप अजनबी बन गए, आज आप इस मुल्क में शुद्र बन गए। आप कहते हैं कि हमने आजाद कराया, जो आजाद कराता है वो शुद्र बनता है, वो घटिया होता है, वो दूसरों की क़यादत मानता है। आपकी क़यादत में गांधी शरीक हुए, वो ताबे थे मौलाना अब्दुल बारी फिरंगी महली के और मौलाना मोहम्मद अली जौहर जरूर इनके साथ थे, लेकिन उन्होंने मुतहर्रिक किया था। एक वक्त वो था कि आप थे, आप लाए मैदान में, और एक वक्त ये है कि अब आप पिछलग्गू हैं, जमीमा है, नत्थू है। आप अगर कहीं निगाह इल्तिफात से सरफराज कर दिए जाए तो बात बात हो जाते हैं। ये सारी नस्बतों की तबाहियां हकात का एतराफ करते हुए काम करना है, देवबंद को जिंदा करने की जरूरत है। तमाम तालीमी इदारों को हुजूर पाक अलैहिस्सलाम की नस्बत से मंसूब करना जरूरी है, सिफत से मुत्तसिफ करना जरूरी है, और कुंतुम खैरा उम्मतिन उख्रियत लिन्नास का सबक पढ़ना पढ़ाना जरूरी है। और वल्लज़ी बअथ फिल उम्मीयीन रसूलन मिन्हुम यतलू अलैहिम आयातिहि वयुज़क्कीहिम वयुअल्लिमुहुमुल किताबा वल हिक्मा। ऐसी तालीम देनी है, ऐसा तज़किया करना है कि वो टीम तैयार हो जाए जो फिर 10 लाख मुरब्बा मील को आजाद करे, वो टीम तैयार हो जाए जो इराक को, शाम को, ईरान को और मिस्र से लेकर स्पेन तक और ईरान से तुर्किस्तान और चाइना और हिंद को जिस ताकत ने आजाद कराया, जिसने मस्जिद नबवी और सुफ़े नबवी में तालीम हासिल की, जिसको बैठने के लिए चटाई नसीब नहीं थी, जिसकी छत पत्तों से मिट्टी से बनी थी, जिसके सुतून खजूर के तनों के थे, उसमें बैठकर जिन्होंने पढ़ा, वो सहाबा हुजूर पाक अलैहिस्सलाम के तरबियत याफ्ता जिनको तालीम दी गई इस निसाब की, जिस निसाब को कुरान ने बयान किया है, और फिर वो ऐसे तैयार हुए कि वक्त की हुकूमतों को उन्होंने तागूतों को जेर कर दिया और इस्लाम की बालादस्ती को साबित कर दिया। वो अंतुमुल अअलौना इन कुंतुम मुमिनीन। बहुत मुबारक हो यहाँ के तलबा के लिए, यहाँ के असातिज़ा के लिए, यहाँ के जिम्मेदार आला के लिए, यहाँ के तमाम हज़रात के लिए और जहाँ जहाँ भी मदरसे हैं उन सब के लिए मुबारक हो कि एक नस्बत अल्लाह ने अता फरमाई। अब जो दूसरी हकीकी नस्बत है उसकी कोशिश करना है, उसके लिए लग जाना है, ताकि हमारे अंदर भी उसमें नबवी का कुछ जौहर पैदा हो जाए, सहाबा किराम का कुछ अक्स नज़र आने लगे और फातिहीन की तस्वीर हमें दिखने लगे। अल्लाह ताला वो दुआ